अचानक अंडों की पैदावार में कमी या बिल्कुल ही अंडे न देना एक आम मसला है जिसका हल आप इसी वीडियो से सीखेंगे। आपकी मुर्गियां अब कम अंडे दे रही हैं या अंडे नहीं देती, तो मेरा सबसे पहला सवाल ये होगा कि इनकी उम्र क्या है। अगर जवान मुर्गियां कम पैदावार दे रही हैं तो देखभाल के हवाले से तमाम पहलुओं पे नजरसानी की जाएगी, लेकिन अगर मुर्गियां बूढ़ी हैं तो इस उम्र में कम अंडे देना कुदरती अमल है। अचानक मौसम तब्दील हो जाए, मुर्गियां मुंह खोलकर तेजी से सांस लें, पर फैलाएं और ग़िज़ा पहले की निस्बत कम खाएं, तो ये अनासर एकदम से पैदावार को कम करने का मौजूद बनते हैं। इसलिए हम वक्त ताज़ा पानी, इलेक्ट्रोलाइट्स, एस्कॉर्बिक एसिड यानी विटामिन सी, हवा के बहाव में बेहतरी और ठंडे औकात में ग़िज़ा खिलाएं ताकि एग प्रोडक्शन में बेहतरी लाई जा सके। जो खुराक आप फ्लाक को दे रहे हैं, अगर उसमें 16 से 18% प्रोटीन, 3.5 से 4% कैल्शियम, विटामिन D3, लाइसिन, मेथायोनिन और इनसे मिलते जुलते अहम ग़िज़ाई अज्जा एक खास तवाज़ुन से शामिल ना हो, अंडे का छिलका कमज़ोर पड़ने लगे, तो तब भी अचानक से अंडों की पैदावार कम होने लगती है या मुर्गियां अंडे देना ही छोड़ देती हैं। लिहाजा अच्छे मयार की ग़िज़ा खिलाएं, वक्तन फ़ौक्तन लाइमस्टोन, ग्रिट और मल्टीविटामिन्स दें। एनडी यानी न्यूकेसल डिजीज, रानीखेत मर्ज, आईबी, इन्फेक्शियस ब्रोंकाइटिस यानी मतदी खांसी, ईडीएस, एग ड्रॉप सिंड्रोम जैसी बीमारियां भी अंडों की शरह पैदावार में तेजी से कमी का मौजूद बनती हैं। इसलिए रोजाना सांस के मसाइल के हवाले से पोल्ट्री बर्ड्स को बगौर देखें, छिलका चेक करें, जरूरत के मुताबिक फ्लाक ग़िज़ा खा रहा या नहीं ये तसल्ली होनी चाहिए, और कोई एक भी परिंदा एक्सपायर हो तो उसका पोस्टमार्टम लाजमी करें। वैक्सीन शेड्यूल के मुताबिक करवाएं। रोशनी की दुरानियाँ और मोल्टिंग पे भी बाकायदा नज़रसानी करें। यानी मुर्गियों में अंडों की पैदावार कम हो जाए या मुर्गियां ताहीर से अंडे दें या अचानक से अंडे देना छोड़ दें, तो इस हवाले से इन बुनियादी वजूहात का आपको बखूबी इल्म होना चाहिए। ग़िज़ाई मसला जैसा कि गैर मयारी खुराक जिसमें कम प्रोटीन, कम ताकत शामिल हो, या खराब ग़िज़ा, गंदा या ठंडा गर्म पानी या पानी की किल्लत, अचानक से ग़िज़ा की तब्दीली, फीड में कैल्शियम, विटामिन D3 की कमी, सर्दी या गर्मी के तनाव के बायस कम खुराक खाना, बीमारियां, जरसूमों के बायस जिस्मानी सेहत का मुतासर होना जैसा कि NDIB, माइकोप्लाज्मा, तफेलिए, हशरात, इजाफी शोर, पकड़ धकड़, एक से दूसरी जगह मुंतकिली या शिकारियों की वजह से तनाव, कम या ज़्यादा रोशनी, मुर्गियों की उम्र और मोल्टिंग, देखभाल में गफलत जैसा कि कम जगह पे ज़्यादा मुर्गियां रखना, खराब बिस्तर या कम ग़िज़ा की फराहमी। आपके पास जितनी भी मुर्गियां हैं उनसे भरपूर मिकदार में अंडे लेने के लिए यूनिफॉर्मिटी, बराबरी यानी यकसानियत का अहम किरदार रहता है। यहाँ इस रिहाइश गाह में 70 मुर्गियां हैं। रोज़ाना 30 से 40 के दरमियान अंडे हासिल होते हैं, यानी शरह पैदावार बहुत कम है। आपके पास जाली या शापर, वजन करने वाला छोटा या बड़ा पैमाना यानी वेट स्केल और कील हथौड़ी दस्तयाब होने चाहिए। जितनी भी मुर्गियां हैं सबका एक एक करके वजन करें। 1 किलो 50 से 70 ग्राम, 1100 से जायद वजन वाली तमाम मुर्गियां अलग करते जाएं और 1 किलोग्राम से कम जिस्मानी वजन वाली मुर्गियों को अलहदा से बनाए हुए खाने में डालते जाएं। ऐसा इसलिए क्योंकि इस नस्ल की मुर्गियों का भरपूर मिकदार में अंडे देने के लिए जिस्मानी वजन का 1 किलो से जायद होना ज़रूरी है, यानी 1050 ग्राम, 1100, 1150 से जायद वजन होना लाजम है। अंडे देने वाली मुर्गियों की वेंट से भी शनाख्त की जा सकती है, कलगी से भी और ज़ाहरी जिस्मानी सेहत से भी। वेंट पिंकिश गुलाबी, वेट यानी हल्की नमी वाली और 2 से 3 उंगलियां खुली होनी चाहिए। अगर वेंट ऐसी नहीं, ऐसी मुर्गियों को भी मुफ्तखोर वाली मुर्गियों वाले खाने में डालते जाएं, क्योंकि ये महज ग़िज़ा खाती हैं, पैदावार नहीं देती,
बायसे नुकसान हैं। बेरौनक, ढलकी हुई कलगी या कमज़ोर जिस्मानी बनावट वाली मुर्गियां भी अलग से बनाए हुए हिस्से में रखें। बाकी तमाम तंदुरुस्त, चुस्त, अच्छे वजन वाली, खुली वेंट वाली सेहतमंद मुर्गियां अंडे देंगी, बशर्ते के ग़िज़ाइयत की कमी का शिकार ना हो, बीमार ना हो, स्ट्रेस, दबाव, तनाव की ज़द में ना आए। एक एक करके वज़न करके लिख कर यकसानियत निकाल कर छोटी बड़ी मुर्गी अलग करें। सैंपल वज़न लेकर या औस जिस्मानी वज़न और यूनिफॉर्मिटी वाला तरीक़ाकार अख्तियार कर ले। ये आपकी मर्जी होगी, बहरहाल मकसद पूरा होना चाहिए। आप इन अलहदा की हुई मुर्गियों को निस्बतन खुली जगह मुहैया करें। इनके लिए दीगर मुर्गियों की निस्बत रोशनी का दौरानिया बढ़ाएं। 1 से 2 ग्राम खुराक ज़्यादा मुहैया करें। ग्रोथ प्रोमोटर्स, इम्यून बूस्टर्स दें। 8 से 10 दिनों या 2 हफ्तों के बाद दोबारा वज़न करके जिनका वज़न अच्छा आया है उसे नॉर्मल, सेहतमंद अंडे देने वाली मुर्गियों के साथ शामिल करें। ये वाला फ्लाक गंदम, मकई और ताज़ा सब्जियों पे पाला जा रहा है। इसके साथ साथ सिर्फ 20 ग्राम फी मुर्गी तैयारशुदा ग़िज़ा योमिया मुहैया की जाती है, जिससे ग़िज़ाई अखराजात में कमी लाने में मदद मिलती है। किसी भी वजह से पोल्ट्री बर्ड्स के लिए ग़िज़ा तब्दील करना चाहें तो एकदम से पुरानी की जगह नई फीड ना दें, क्योंकि ऐसा करने से मुर्गियां अचानक से अंडे देना छोड़ देती हैं। बल्कि पहले दिन 75% पुरानी, 25% नई, दूसरे दिन 50% पुरानी, 50% नई, तीसरे दिन 25% पुरानी, 75% नई और चौथे दिन 100% नई खुराक फराहम करें। यानी 25-75, 50-50, 75-25 और 100% वाला तरीकाकार अपनाएं, ताकि फ्लाक ना तो दबाव का शिकार हो और ना ही नशोनुमा कारकर्दगी मुतासर हो, क्योंकि फीड कंपोजिशन, टेक्सचर, कलर, स्मेल, पार्टिकल साइज में फ़र्क हो सकता है। इसलिए पुरानी से नई फीड तक की मुंतकिली आहिस्ता आहिस्ता होनी चाहिए। कामंडू जैसे मसले का आम हल कैल्शियम की फराहमी है। इसी सिलसिले में कैल्शियम के आसान, सस्ते और महफूज राय शेयर किए जा रहे हैं। कैल्शियम को हजम करने के लिए विटामिन D3 की दस्तयाबी ज़रूरी है, जो कि सूरज की रोशनी या मल्टी विटामिन से हासिल किया जा सकता है। अंडे के छिलके धोएं, खुश्क करें, टुकड़े करें, यानी क्रश करके साबित हालत में या दीगर ग़िज़ाओं के साथ मिक्स करके फ्लाक को दें। ऑयस्टर शेल यानी सीपियाँ, लाइमस्टोन पाउडर या ग्रिट, चूना, फिश मील, सब्ज़ा और दूध या दही घरेलू पोल्ट्री बर्ड्स को कैल्शियम की फराहमी के हवाले से बेहतरीन ज़राए हैं। इनमें से किसी भी एक का इस्तेमाल अंडों की अच्छी पैदावार के सिलसिले में शानदार नताज देगा, या फिर बतौर मतबादल मतवाजन लेर खुराक इस्तेमाल करवाएं। करीबी वेटनरी क्लिनिक से कैल्शियम खरीद कर घरेलू ग़िज़ाई आमेज़ा में 3.5 से 4% कैल्शियम शामिल करें और चिकन्स को खाने के लिए दें। जिस्म में कैल्शियम की कमी की अलामात में कमज़ोर छिलका, छिलके के बगैर अंडा, कम पैदावार, टांगों की कमज़ोरी और मिलते जुलते मसाइल हैं। उम्र के साथ साथ अंडों की मिकदार में कमी एक कुदरती अमल है, लेकिन कदरे बूढ़ी मुर्गियों में ग़िज़ाइयत की कमी और तनाव कम पैदावार की आम वजूहात हैं। अच्छी ग़िज़ाइयत और हाजमा की बेहतरी जवान या बूढ़ी मुर्गियों में अंडों की पैदावार में इजाफा के लिए इंतहाई ज़रूरी है। आप अपने फ्लाक को बतौर खुराक जो भी फ्राहम करते हैं, उसके साथ साथ इस तरह के सप्लीमेंट्स यानी इजाफी ग़िज़ाई मवाद को मतलूबा मिकदार महसूस दौरानिया से इस्तेमाल करवा के बेहतरीन नताज ले सकते हैं, जैसा कि मोरिंगा यानी सुहांजना के पत्ते, बेकिंग सोडा मतलब मीठा सोडा, भरपूर ग़िज़ाई आमेज़ा, खुश्क पुदीना, चिलेटेड मिनरल्स यानी मादनियात, मुफीद जरसूमों की तादाद में इजाफा के लिए प्रोबायोटिक्स और किसी भी उम्र के पोल्ट्री बर्ड्स के लिए अहम तरीन ग़िज़ाई जुज़ कैल्शियम रोज़ाना की बुनियाद पे या हफ्तावार या कामो बेश 10 दिनों में एक मरतबा बर्ड सेटअप की अंदर बाहर से तसल्ली बख्श सफाई सुथराई करें, ताकि मोज़रे सेहत जरसूम में नुकसानदेह पैथोजन्स फलने फूलने ना पाएँ और आपका फ्लाक साल के किसी भी मौसम में मौसमियाती तनाव का अहसन तरीके से मुकाबला करके
अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करें। जरासीम कुशी यानी डिसइंफेक्शन और बायोसिक्योरिटी मतलब कीमती चिकन्स की ज़िंदगी के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से ज़िम्मेदार रहें। अपना ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।